मालिक मैं आपसे नाराज हूँ। क्यों, क्या हो गया? मालिक आप मेरी टोचन इन बच्चों से क्यों करवाते हो? बच्चा किसको बोला बे? तुझे बोला मैंने बच्चा, क्या कर लेगा तू? मैं तुझे उठा उठा के पटक दूंगा। अबे गंदी नाली के कीड़े, तुझसे तो मेरा टायर ना उठे। आजा बेटा मैदान में, देखते हैं किस पे क्या उठता है।